गाइस आज एक रैंडम ओल्ड प्लेयर के साथ में कस्टम कर रहा था तो वो बंदा हार गया और फिर ग्रुप में आने के बाद एक शायरी बोला भाई। ये शायरी सुन के तो मैं जीत के भी हार गया भाई। तुम लोग भी सुनो और अगर शायरी अच्छा लगे तो मुझे फॉलो भी कर लेना। तो मैंने रिकॉर्ड कर नहीं पाया तो ये शायरी मैं ही बोल रहा हूँ। देख कर तेरा गेम प्ले दिल खुश हो गए, याद आ गया वो वक्त जो हम भूल गए। लेकिन गरीना ने इस गेम में ऐसा ऐसा अपडेट दिए गए, हम अपना ओल्ड गेम प्ले ही भूल गए।